हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। दिस इज ज्योति। होप आप सब कोई घर में सेफ होंगे। और जैसे कि लॉकडाउन है, अभी कोई घर से बाहर नहीं जा पा रहा है, तो लोगों को वर्क फ्रॉम होम मिला है। और हाँ, वर्क फ्रॉम होम से याद आया, अगर अभी तक आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है, वर्क फ्रॉम होम एक्सपेक्टेशंस वर्सेस रियलिटी, तो जरूर आप देखेगा। मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी। और तो जैसे कि लॉकडाउन है और घर बैठे बैठे लोग बोर हो रहे हैं, और बोर होते होते लोगों को भूख लग जाता है, राइट। तो आज मैं आपको एक सिंपल ब्रेड से 4 स्नैक्स आइटम बना के दिखाऊंगी, जिससे आप इजीली घर में बना सकते हो। कोई भी टेंशन नहीं है, बहुत ही इजीली वो प्रिपेयर हो सकता है, और घर में बैठे बैठे आराम से आप काम करते करते उसे खा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं, मैं आपको वो 4 आइटम विद रेसिपी बताती हूँ। सबसे पहले हम बनाएंगे चिली चीज़ टोस्ट। चिली चीज़ टोस्ट बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी चिलीज़। यहाँ मैंने रेड और ग्रीन चिलीज़ लिए हैं। आप इसे छोटे छोटे काट लें। फिर मैंने लिया है कैप्सिकम। फिर हमें ज़रूरत पड़ेगी यहाँ छोटे कटे हुए प्याज। फिर मैंने काट लिया है थोड़ा हरा धनिया। सब छोटे छोटे काट लें। फिर हमें ज़रूरत पड़ेगी मेल्टेड बटर। मेक श्योर आपका बटर मेल्टेड हो, ताकि वो ब्रेड पे अच्छे से स्प्रेड हो जाए। फिर मैंने यहाँ लिया है चीज़ क्यूब। आप कोई भी चीज़ यहाँ ले सकते हैं। फिर मैंने यहाँ लिया है ब्राउन ब्रेड। ब्राउन ब्रेड के बदले आप वाइट ब्रेड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हमें ज़रूरत पड़ेगी यहाँ नमक की, टेस्ट के हिसाब से। हम सबसे पहले बटर को स्प्रेड कर लेंगे पूरे ब्रेड में अच्छे से। फिर ऊपर से हम डालेंगे चिलीज। आप रेड और ग्रीन चिली आप डाल सकते हैं ऊपर में। आप सब तरफ थोड़ा थोड़ा ऐसे फैला दें। फिर ऊपर से मैं डालूंगी यहाँ छोटे कटे हुए कैप्सिकम। ध्यान रखिएगा, इसे आप छोटा छोटा ही काटिएगा। इसे भी सब तरफ फैला दें अच्छे से। उसके बाद मैं यहाँ डालूंगी अनियन, छोटे कटे हुए प्याज। उसके बाद मैं डालूंगी छोटे थोड़े कटे हुए हरा धनिया। ऊपर से मैं डालूंगी नमक। चीज़ और बटर में ऑलरेडी नमक होता है, तो इसे आप अपने स्वाद के हिसाब से डालें। फिर हम ऊपर स्प्रेड करेंगे चीज़। ध्यान रखिएगा चीज़ पूरी तरह से ब्रेड को कवर कर ले। आप जितना चीज़ डालना चाहते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। तवा गरम हो चुका है। तवे पे अब हम डालेंगे बटर। बटर को अच्छे से फैला ले पूरे तवे पे। ध्यान रखिएगा तवा आपका एकदम लो फ्लेम में होना चाहिए, क्योंकि हमें ब्रेड को नीचे से पूरा पकाना है और ऊपर जो चीज़ है वो पूरा मेल्ट होना चाहिए। फिर ऊपर से हम डालेंगे ये हमारा टोस्ट, और इसे कवर कर दे आप। 2 से 3 मिनट के बाद कवर हटा के आप देख ले कि ये पक चुका है। देखिए नीचे से क्रिस्पी हो चुका है। फिर इसे आप 2 पीस में काट ले, और ऊपर से चिली फ्लेक्स या फिर काली मिर्च डाल के आप सर्व कर सकते हैं।
अब हम बनाएंगे मसाला फ्रेंच टोस्ट, जिसके लिए हमें चाहिए होगा 2 अंडा, आधा कप दूध, थोड़े कटे हुए हरा धनिया, नमक और लाल मिर्च पाउडर। एक बाउल लेकर उसमें दोनों अंडा तोड़कर डाल लें। फिर उसमें दूध डालें। फिर उसमें कटा हुआ हरा धनिया थोड़ा सा डालें। आप जितना क्वांटिटी बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप दूध और अंडा लीजिएगा। फिर उसमें आप डालें नमक और लाल मिर्च पाउडर। इसमें आप चाहे तो और भी मसाला ऐड कर सकते हैं, बट मुझे यहाँ पर ये सिंपल रखना था तो मैंने इसमें बहुत ही कम मसाला लिया। मिक्सचर को अच्छे से मिला ले। ये अगर अच्छा से मिक्स हो जाए तो ये बहुत ही अच्छा ब्रेड पे स्प्रेड होगा। अब मैं यहाँ ले रही हूँ 2 ब्रेड, ब्राउन ब्रेड। आप चाहे तो वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं। इसे बीच से ऐसे काट ले। तवा गरम होने पर उस पे वेजिटेबल ऑयल स्प्रेड कर दे अच्छा से। याद रखिएगा तवा मीडियम फ्लेम पे होना चाहिए। फिर ब्रेड को जो हमारा मिक्सचर था उस पे अच्छे से डिप कर ले दोनों साइड से और तवे पे ऐसे डाल दें। थोड़ी देर बाद उसे दूसरी तरफ से भी पकाएं और पूरे पक जाने पर उसे एक प्लेट में निकाल लें और उसे सॉस के साथ सर्व करें। अब हम बनाएंगे वेज चीज़ सैंडविच। उसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी गोल कटे हुए प्याज, खीरा, इस तरह से आप गोल गोल काट ले खीरे को भी, टमाटर और सॉस। फिर हम लेंगे यहाँ पे ब्रेड, ब्राउन ब्रेड मैंने यहाँ लिया है। आप वाइट ब्रेड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर मैंने यहाँ लिया है चीज़, आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। फिर इस तरह हम ब्रेड को रख लेंगे प्लेट पे और उसमें सॉस लगाएंगे। सॉस को अच्छे से पूरे ब्रेड पे फैला दें। फिर इस तरह से प्याज आप ब्रेड के ऊपर रखें। वैसे तो आप गोल गोल करके प्याज भी रख सकते हैं, बट यहाँ मेरा प्याज टूट चुका है तो मैं इस तरह से उसे स्प्रेड कर दे रही हूँ। फिर इस तरह आप टमाटर ऊपर सजा दें। फिर हमारा खीरा जो है इस तरह से आप ऊपर रख दें चारों तरफ। आप कोई और भी वेजिटेबल यूज़ करना चाहते हैं तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। फिर इस तरह से स्वाद अनुसार आप नमक इसमें डाल दें। फिर ऊपर से चीज़ स्प्रेड करें।
जितना चीज़ आप यूज़ करना चाहते हैं उस हिसाब से आप ले सकते हैं। जो हमारा दूसरा ब्रेड है उस पर भी मैंने यहाँ सॉस लगा लिया है। आप चाहे तो हरी चटनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और ऊपर से इस तरह आप ढक दें। इसी तरह मैंने दोनों ब्रेड तैयार कर लिया है। यहाँ पे तवा गरम होने पर उस पर आप वेजिटेबल ऑयल डाल दें और पूरी तवे पे अच्छे से फैला लें। याद रखिएगा मीडियम फ्लेम में तवा होना चाहिए और उस पर इस तरह सैंडविच रख के उसे आप पकाएं। आप चाहे तो बटर भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर से इस तरह वेजिटेबल ऑयल अच्छे से स्प्रेड करके सैंडविच को दूसरी तरफ से भी पकाएं। पूरा पक जाने पे इसे प्लेट पे निकाल कर इस तरह से 2 हिस्सों में काट लें। और प्लेट में इसे सॉस के साथ सर्व करें। अब हम बनाएंगे क्रिस्पी ब्रेड रोल, जिसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी 2 उबले आलू, टमाटर, प्याज और कैप्सिकम। सभी को आप छोटा छोटा काट लें। फिर थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और मिर्च। फिर हमें ज़रूरत पड़ेगी यहाँ धनिया पाउडर, जीरा पाउडर और नमक की। मैंने यहाँ ले लिया है 2 ब्रेड। आप कोई भी ब्रेड यूज़ कर सकते हैं, वाइट ब्रेड या ब्राउन ब्रेड। फिर एक बाउल लेके उसमें जो हमारा उबला हुआ आलू है उसे मैश कर लें। आप अपने हाथों से भी इसे मैश कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम डालेंगे प्याज, टमाटर और कैप्सिकम। कैप्सिकम मैंने यूज़ किया है, आप चाहे तो कोई और सब्जी डाल सकते हैं या ये एक बिल्कुल भी ऑप्शनल है। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर धनिया पाउडर, एकदम थोड़ा सा, जीरा पाउडर, और स्वाद अनुसार नमक। और इसमें हम डालेंगे अपना हरा मिर्च और कटा हुआ हरा धनिया। इसे अच्छे से मिला लें। अब मैंने यहाँ लिया है 2 ब्राउन ब्रेड। आप इस तरह से ब्रेड को कोने से काट ले चारों तरफ से। विदाउट काटे भी आप इसे बना सकते हैं, बट मैं यहाँ काट रही हूँ चारों तरफ से। फिर एक बाउल में पानी लेकर उसमें आप ब्रेड को हल्का सा डिप करें।
ध्यान रखिएगा इसे आप पूरा ना डुबाए, इसे दोनों तरफ से आपको डिप करना है ताकि ये टूटे ना। फिर इस तरह से इसे पूरे अच्छे से ब्रेड को दबाएं ताकि इसका पूरा पानी निकल जाए। हर कोनों से इसका पानी निकाल दीजिएगा। फिर इस तरह से जो आपका मिक्सचर है इसे आप इस तरह से ब्रेड के ऊपर रख के रोल करें। अगर आप इसको और भी क्रिस्पी बनाना चाहते हैं तो इस तरह से आप इसे रख दें थोड़ी देर सूखने के लिए ताकि ये थोड़ा ड्राई हो जाए। उसके बाद हमारा ब्रेड बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। बाकी ब्रेड के साथ भी आप इस तरह से इसे रोल कर से रख सकते हैं। फिर एक कढ़ाई लेके आप मीडियम फ्लेम में तेल गरम कर लें और इस तरह से आप देख लें कि हमारा ब्रेड डालने के लिए रेडी है कि नहीं। तो अभी रेडी है, हम इसमें ब्रेड डाल लेंगे और थोड़ी ही देर बाद उसे दूसरी तरफ से भी पकाएंगे। बस उसे फिर प्लेट में निकाल कर गर्मा गर्म सर्व करें सॉस के साथ। मैं आपको दिखाऊंगी ये कितना ही क्रिस्पी बना है, देखिए। सो गाइज, आई होप यू लाइक माई रेसिपीज। इन 4 रेसिपीज में आपको कौन सा बहुत अच्छा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपने घर में ये ज़रूर ट्राई करिएगा और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल ताकि आप और भी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ अच्छे से देख पाए। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल बटन दबाना मत भूलिएगा ताकि आप मेरी हर वीडियो अपलोड करने के बाद आपको नोटिफिकेशन आए और उसे आप तुरंत देख पाए। So thank you and love you all.